दोस्तों, आज हमारे पास आया हुआ था ये बड्स और इसमें क्या प्रॉब्लम था। ये इसका एक बड्स काम नहीं कर रहा था और हमने इसको जब चेक किया तो इसमें दिक्कत क्या मिला। इसका ये बैटरी का एक तार बीच से कटा हुआ था। एक तो टूटा हुआ होता, इसका टूटा हुआ नहीं था, बल्कि इसका एक तार बीच से फिटिंग करते टाइम कट गया होगा। खोल दिया था किसी ने, कस्टमर ने इसको, और उसके बाद ये कट गया। अब ये बिल्कुल ओके है। इसमें लगा के दिखा देता हूँ आपको। अब ये काम कर रही है दोनों, ये देखिए दोस्तों।